एक दिन एक बंदर जंगल में कूदते कूदते एक झाड़ी के पास पहुंचा। वहां उसे एक चमकता हुआ सुनहरा अंडा मिला। वो हैरान हो गया और बोला, ये तो सोने का लगता है। अब मैं अमीर बन जाऊंगा। बंदर अंडा लेकर पेड़ पर चढ़ गया और सपने देखने लगा। तभी एक चिड़िया आई और बोली, ये अंडा मेरी जादुई ताकत का है। अगर तुमने इसे लालच में रखा तो अंडा पत्थर बन जाएगा।